हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका चैनल स्मार्ट ज्ञान में। मैं आज आपको बताने वाला हूँ कि आप पबजी का माइक ग्लिच कैसे ठीक कर सकते हैं। तो ये जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखिए। और आइए शुरू करते हैं इस वीडियो को। और इस चैनल पर आप नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। तो स्टार्ट करते हैं। तो आइए चलते, पहले आपको सेटिंग में जाना होगा। सेटिंग पे जाने के बाद आपका नेटवर्क एंड इंटरनेट वाले ऑप्शन में जाना होगा। उसके बाद एडवांस में जाने के बाद जो प्राइवेट DNS होता है, DNS का मतलब होता है कि आप जो बात करते हो पब्लिकली गेम्स में सर्वर के थ्रू, वो अभी आपकी ऑफ है। तो उसको आपको ऑटोमेटिक नहीं करना, आपको उसको प्राइवेट DNS करना है, जिसमें डालना है आपको DNS.google। ठीक है। और उसके बाद आपको अपने गेम में आ जाना है। उसके बाद आप इसमें आप हेलो हेलो करेंगे तो देखिए आपको आवाज़ आने लगेगी, हेलो हेलो 1 2 3 माइक टेस्टिंग, हेलो 1 2 3 माइक टेस्टिंग। देख लोगे आप ऊपर अब माइक ब्लिक हो रहा है। देख, तो यही है ग्लिच। तो